जी, मैं सिद्धार्थनगर का रहने वाला हूँ, जो यूपी में पड़ता है। मेरा नाम अरविंद कुमार चौधरी है। ये NS 929 गाड़ी है, 2017 मॉडल की। बहुत बढ़िया इसका रिस्पांस है और चल रही है। तो काफ़ी दिन से मैं चला रहा हूँ इसको, लेकिन बहुत गजब का चल रहा है। एक गाड़ी थी मेरे पास, उसके बाद मैंने फिर एक गाड़ी लिया और चलने में कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग इस गाड़ी को ले सकते हैं, क्योंकि काम भी इसका बहुत अच्छा है।